आज रेसिपी बेंगल रे गोटे बहुत ही फेमस और पूरा डिफरेंट माछर रेसिपी। जदि आपन को गोटे प्रकार माछ तरकारी खाई बोर लगुच तो निश्चय रेसिपी को ट्राई करेंगे, आपन को बहुत ही पसंद आसो। माछ बांफर रेसिपी यहाँ खायापे बहुत ही टेस्टी और बनैबा बहुत ही इजी। चलते डेरी नक स्टार्ट करेंगे रेसिपी। जदि भल लगे लाइक निश्चय करदे। आग मुझे भाकुड़ माछ नहीं 2 ରୁ 3 पीस नहीं नवा आगुरी मु भल कि धोईकी सफा करके नहीं कि लुण हल्दी किसी ऐड करनी। भाकर जगह आप चाहिए रोही माछ नहीं पारे। एवं मो स्वाद अनुसार लुण ऐड करने आप जी परिमाण माछ नहीं से अनुसार लुण हल्दी को एडजस्ट करके नहीं ने। ये हल्दी देदेव हाफ चामच पाखापाखि हल्दी नहीं और हाफ चामच लुण नहीं आ लंका गुंड हाफ चामच मुझे देदे जहाँफल कि माछर कलर बहुत ही भल आसो और टेस्ट भी ठीक रहिबो। 2टा कंचा लंका एथरे देदेबा और कंचा लंका को मुझे काटिकी नहीं गोटा कंचा लंका जस्ट स्मेल पाई मु ऐड कर नौची ना बेसी राग हो जाता। हाफ पाखापाखि पियाज देदेली और गोटे बड़ा साइज टमाटो दे दौचे। ये रेसिपी टिके खट्टा आने अधिका टमाटो दे पारे ना अधिका दही दे पारे। 2 बड़ चामच सोरिष तेल ऐड करबा। माछ रेसिपी सोरिष तेलर टेस्ट बहुत ही बढ़िया आसता है और ता सहित कंचा सोरिष तेलर स्मेल आहुरी भल लगी था। गोटे छोट चामच दही दे दौची। दहीटा अधिका खट्टा नहीं हल्का खट्टा वाला दही ये अच्छी तो से टमाटो दही 2टा को मिसेकी नहीं आपण इच्छा अनुसार केतिकी खट्टा रखिए से अनुसार दही और टमाटो नहीं ना। हाफ चामच पाखापाखि अदा पियाज रसुण पेस्ट मुझे देदे आ ता संगे 2 बड़ चामच सोरिष मसला ये मुझे ऐड करनेबी। सोरिष मसलार प्रिपेरेसन प्राय तो समस्त जानी तथापि मुझे आउ थे बतई दूची। मसला पे मुझे गोटे छोटे चामच जीरा नहीं अल्प किसी सुखिला लंका और अल्प किसी रसुण नहीं सागर कला सोरिष मुझे नहीं आपड़ी कला सोरिष न था तो धला सोरिष नहीं पारे। एबे सब मसला गुड़ी को ब्लेंडिंग जार को ऐड करके भल कि ग्राइंडिंग करनबा और बढ़िया से गोटे मसला रेडी करनबा। से मसला को माछरे यूज करबा। एबे सब को मु भल भाव मिक्स करनोची। सोरिष मसला रे आपण रसुण ऐड करके सुखिला लंका ऐड करके बाटी नियंतु देखिए तार स्मेलटा बहुत ही भल आसबा और जीरा दबा को बिल्कुल भी भूलिबेनी। सब को मु भल भाव मिक्स करनोची माछरे जेमति गोटे बढ़िया कोट हे जिवो सेही भले भाव मिक्स कला परे एको आमे 5 ରୁ 10 मिनिट एमिति ही मैरिनेट करके छाड़ी दबा। माछरे धनिया पत्र स्मेलटा बहुत ही भल आसता है तो माछ को गोटे बाउल को ट्रांसफर करनोची और ता ऊपर ढेर सारा धनिया पत्र ऐड करनोची। जदि धनिया पत्र अच्छे निश्चय ऐड करंतु देखिबे फ्लेवरटा बहुत ही भल लागिबो। आपन जदि चाहिए ये बाउल साहाय्य एको एमती स्टील गिना बा कंसा साहाय्य बांफ दे पारे कि गोटे टिफिन नहीं नौ टे छोट साइज टिफिन अच्छी पूरा 3 खंड माछ ए आराम रे धरी मसला सहित माछ को आम से टिफिन ने भरीदबा। जेकोसी जगार भी बनाऊँ कि ऊपर कभरटा पूरा टाइट हवा दरकार जहाँफल कि बांफटा बाहर को बाहर टिफिन कभर लगे ना टिफिन पूरा बंद हो। मो टिफिन कभर लगे नौचे एक साइड रे रखी नौचे। एपटे गैस उपर गोटे कड़े गरम हाँ रखी पानी पानी भल कि गरम हो गलानी। ऊपर लगे स्टांड उपर आम बन के रखि टिफिन को देदेबा और ता ऊपर पूरा कभर लगे नबा आ गैस फ्लेम को पूरा लो कर नबा। एक 20 ରୁ 25 मिनिट एमती ही छाड़देबा। 20 ରୁ 25 मिनिट भितर पानी देखंतु बहुत ही कमी जाइए और मो माछ भल कि सीझी जाइए। जदि आपको लगे यहाँ भल कि सीझीनी तो आउ 10-15 मिनिट एक सीझे पारे। एबे मुझे बाहर कर नौची और टिके ठंडा हला परे मो टिफिन कैप बाहर करके आपको देखुची। माछटा बहुत ही भल भाव सीझी जाइए और कलरटा बहुत ही बढ़िया आसी सहित स्मेल बहुत ही भल अच्छी। टमाटो दही और सहित सोरिष मसला सहित सोरिष तेल और कंचा लंकार स्मेल बहुत ही जबरदस्त सेंट आसची। माछटा खाइबा बहुत ही टेस्टी बनी। जदि आप ट्राई करना घरे को ट्राई करेंगे और गरम गरम भात सांगे खाइबे देखिए बहुत ही पसंद आसो। आशा करी रेसिपीटी भल लगी। धन्यवाद।